प्रबंधभूमी न्यूज चे दोन लाख सबस्क्रायबर पूर्ण झाल्याबद्दल सर्व प्रेक्षकांचे आभार व अभिनंदन येणाऱ्या मोहरम सणानिमित्त मालेगाव शहरातील पोलीस नियंत्रण कक्षातील सुसंवाद हॉल येथे ताजिया कमिटी ताज्या शांतता कमिटी सदस्य यांची बैठक बोलवण्यात आली होती सदर बैठकीत अप्पर पोलीस अधीक्षक अनिकेत भारती प्रांत अधिकारी नितीनजी सदगीर डीवाय एस पी सिंग संधू डीवायस पी सूरज गुंजाळ डीवायस नितीन गणापुरे मनपाचे पारखे व इतर अधिकारी एम पी एस एलचे अधिकारी ताज्या कमिटीच्या शपिक राणा राजूबाई आदी पदाधिकारी मंचावर होते यावेळी अखिलभाई राजूभाई हुसेनी गुलाब पैवाल सुनील सांगरे शपिक राणा कैलास तिसगे केवळ हिरे आदींनी आपले मनोगत व्यक्त केले तर अप्पर पोलीस अधीक्षक अनिकेत भारती डीवायस तेगवीर सिंग संधू प्रांत अधिकारी नितीन सदगीर यांनी मार्गदर्शन केले सूत्रसंचालन जाधव मासर यांनी केले बघूया सविस्तर या व्हिडिओ बातमीद्वारे याप्रसंगी कोण काय बोलले काय अपने मत व्यक्त के लिए प्रबंध मुबी मार्स न्यूज सा मार्स न्यूज इन्चार्ज हरीश मू शहर ताजिया कमेटी की तरफ से सात मुहर्रम यानी चौदह जुलाई के रोज मछली बाजार मोरे टावर से एक अलम का जुलूस निकला निकला था महापालिका प्रशासन पुलिस विभाग से मास्टर विभाग से पीडब्ल्यूडी आहे महापालिकेचा इलेक्ट्रिसिटी विभाग आहे या सगळ्यांच्या संदर्भात तुम्ही त्यांची शंभर टक्के पूर्णता होईल यामध्ये कुठली शंका बाळगू नका अधिकाऱ्यांकडे राणासाहेबांनी सांगितलं मीटिंग घेतलेल्या आहे आणि त्याच्याजवळ चर्चा झालेली आहे ते, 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 ते माझ्याकडे आले होते की आम्हाला मीटिंग घ्यायचे आहे मला तुम्ही त्यांच्याकडे मिळवून देतो त्याच्यामुळे इथलं टेन्शन थोडं कमी झालेलं आहे नाहीतर इथंच जास्त झाली असते तुम्हाला सगळी काय झाली नाही आणि संबंधित अधिकारी जे आहेत संबंध विभाग आहेत सुद्धा विषय कळाला ते विषय कळते व्यवस्थित करते काय अडचण नाही आता आज संध्याकाळी चार दिसेल त्याच्यावर काही ठरेल आपल्याला पुन्हा रूटची पाहणी असेल किंवा छोटं छोटं अद्य प्लॅनिंग असेल ते बघा लागणार आहे आणि का ज्या स्थापना असेल त्याचं विसर्जन असेल मात्र ती ग्रोळ असेल मागच्या

त्याचबरोबर त्या ठिकाणी ट्रॅफिक होणार नाही याची दक्षता घेणे मागच्या वेळी त्यांनी काही प्रॉब्लेम आला होता सांगितलं त्या केबल वायात होत्या केबल वायरमुळे त्या ठिकाणी त्यांना या ताज्या खुसेल झाला होता तो आणि त्या ठिकाणी सोळा आणि सतरा तारखेला मालेगाव शहरात मधून तिथे जड वाहतूक आहे त्याची जड वाहतूक झालेली मार्गाने ओळख ओळवणे अशा प्रकारे त्यांनी विविध सूचना दिलेल्या आहेत तर महानगरपालिका आणि त्याचबरोबर विभाग आहेत मार्गावरून जाणार आहे त्या दिवशी लाईट जी आहे तर ती लाईट जाणार नाही ती देखील काळजी घेणं आवश्यक आहे संबंधित अधिकारी देखील ती काळजी घेतील या ठिकाणी आपण मोठ्या संख्येने आता या उपस्थित झाला

ये पूरे गांव में देख रहा हूँ नई नई जगह पे अतिक्रमण हमारे सामने हमको नजर आ रहा है ये योग्य नहीं किसी भी ऐसी चीज को में, को में अतिक्रमण आगे बढ़ावा दे ये राइट नहीं हटाया कैसे जाए मैंने सूरज से बात करी कि हमारी माता चौन पे अगर किसी प्रकार का अतिक्रमण है या इस रूप से भी डाल जाता है तो उस पर अतिक्रमण काफी मात्रा में नजर आ रहा है कि ये के जाने की मैं वादा बन सकता है तो उसके ऊपर भी एक्शन हम लें ऐसा मेरा माइंड में चल रहा है दूसरा मैंने बहुत बार देखा है कि में थोड़ी सी आदत ऐसी है कि हम त्यौहार में कुछ दीपे लेने की कोशिश करते हैं कानून से रमजान के महीने में मैं आमकॉन से दिखा काफी बार ऐसे भी कहा जाता है कि ये रात का त्योहार है दिन का त्योहार है मेरे को ये स्टार्टिंग से ही चीज़ पसंद नहीं है अपनी जगह होता है कानून अपनी जगह होता है तो लोगों मिक्स करने की कोई जरूरत नहीं इस वजह से मैं आपको फिर से बता रहा हूँ साढ़े ग्यारह बजे की है हाथ जोड़ के अमल प्लीज हर एक मुद्दे को आगे तक इस्तेमाल कर तीसरा ने लास्ट टाइम मोहर के टाइम पे पंद्रह हजार रुपये गोली पकड़ी सर किस प्रकार से यूज होता है मोरम के टाइम पे वो तो हमारे सामने आए मेरे लिए फर्स्ट टाइम था हमारी वैसे ही नजर कुत्ता गोली के यूज पे होने वाली है मोरम के प्रोसेशन के दिन क्योंकि उसके लिए एक प्रोसेस होता है आपके में जो पेन और जो पानी का जो सिंबल होता है तो कई लोग नशे में रहते हैं घर भी रहते हैं तो हमारी सख्त नज़र उनके ऊपर रहने वाली मेरा कमेटी के प्रमुख लोग हैं उनको भी गुजारिश है कि अगर आपको ऐसा कोई भी आदमी या आपको लगता है कि ये आप बच्चों को प्रोवाइड कर रहा है और वो उस दिन त्योहार में शामिल होने वाले हैं वो आप हमारी कानों पर डालें नज़र पे डालें हम डाले, तो उनके ऊपर पक्का एक्शन लेने वाले हैं राइट तीसरा मालेगा महानगर पालिका को लाइट के लिए या तारों के लिए बोला गया है एम पी को तारों के लिए बोला गया है मेरा उनसे भी गुजारिश है कि हमको इनका भी एक फाइनल सलूशन इनको निकाल कर दे देना चाहिए गांव में इस प्रकार से भगवान ऐसे परिस्थिति जमीन पर क्यों भेज देते सभी के लिए चाहे भारती साहब संतु साहब हो दुर्गा साहब हो सब भगवान ऐसे फरिश्ते जमीन पर क्यों भेज देते कि तो हैं कि जो हम हम जैसे इंसान को प्यार से पागल कर देते ये जब चलते हैं तो, है <laughs> है तो हम इनके पीछे चलने लग जाते हैं अच्छा खाली पुलिस वालों को पता रहा कि यही क्या ये जब चलते हैं तो हम इनके पीछे चलने लग जाते हैं जब ये खड़े होते हैं तो हम खड़े हो जाते हैं मानेगा वो जो बालेगा को के लिए अधिकारी क्या डरते थे कि भाई बालेगा नहीं जाना है लेकिन आज हमारे मालेगांव का जो माहौल हुआ है एक ताने बाने के साथ मालेगांव शहर वैसा भी ताने बाने का शहर है और एक ताने बाने के साथ हमारा मालेगांव शहर हिंदू मुस्लिम और सब एक बोला ना ट्रैफिक डिपार्टमेंट का विनंती करे कि ज्यादा दिवसपासन हा रोड चालू जाए इतक मोटा प्रमाण मोठे मोठे वाहन वास्तविक त्यांना टायमिंग आहे सकाळी दहा वाजेनंतर कुठलंही मोठं वाहन गावातून जाणार नाही परंतु ते कसे जातात तो संशोधनाचा भाग आहे तरी पण माझी विनंती आहे ट्राफिक डिपार्टमेंटला की ते वाहन गावात गावातून सकाळी दहा ते रात्री दहा पर्यंत जाऊ देऊ नये दुसरा विषय शहर हे अतिक्रमणाचं शहर आहे असं मी पहिले पण एक दोन वेळेस बोललो आणि ही खरीच गोष्ट आहे

एक मुहर्रम से अलग अलग हिस्सों में लोग छोटे छोटे पार्टी में रहते हैं अपने अपने दूसरे जो है वो सात मुहर्रम से शुरू हुई है तो सन है वो तंगी है और इस्लामी साल की जो शुरुआत है वो एक मुहर्रम से शुरू होती है और बकरा ईद की आखिरी तारीख मुक्ति से 30 तारीख को मनाया जाता था मतलब इस्लाम की जो तारीख वो कुर्बानी से शुरू होती है और कुर्बानी पर खत्म और मुहर्रम का महीना जो है वो सबसे ज्यादा सब्र करने वालों को माना जाता है सब्र करने वाला महीना माना जाता है वा से लेकर मछली बाजार से होते हुए पिछले साल ऐसा हुआ था साहब कि मोहन पीर गली को ले या मदीना खजूर सेंटर से ले पांच कंदील तक हमारे सुनोन साहब बैठे हैं यहाँ पर बोलते केबल वे फ्रांस है हमने यहाँ तहसीलदार को कुछ दिन लेकर के केबल वे और वाईफाई का वर्क वैर पोर्ट जो कारपोर बिजली बोर्ड के जो वैर्स है क्योंकि ताबूत जो है पंद्रह फीट तक जाता है तो ये वायर नीचे होने की वजह से कहीं वायर का इंतजाम नहीं था कहीं ऊपर वायर किया नहीं गया था उसकी वजह से एक दो तो घंटा वहां लेट हो गए जाने जो पुलिस की तरफ से होता है जल्दी करने का विषय तो ऐसे कहीं तकलीफ आने से उसमें टाइम करता है पुलिस वालों को कि कुछ लोग नशा कर कुछ लोग आसा नहीं मातम जो लोग रहते हैं मातम करने वाले लोग उसमें शामिल हो जाते हैं और करने तो उस करने दिन सोलह सत्रह जुलाई को शाम की शराब की दुकानें बंद हो चाहिए या जहाँ भी ऐसी बुराई की बात है वहां पर तो ये होती है आगम रहता है महानगर पालिका का विषय तो है आता हे सर्व होऊन जाणारच आहे कारण आता पुढचं महिन्यामध्ये मी आता दहा पंधरा दिवसामध्ये सहा लागतोय माधव घाटचा जो विषय आहे आता गणेश कोण खाली होती गणेश कोण पाणी आता ते करताय हॉटेल करताय तो छावणी पडू पासून साहेबांचा बंगला आहे भारतीय साहेबांचा तिथपर्यंत ती घाण पसरलेली आहे माझी नम्रवृत्ती आपल्याला ते सिरीज सर्व आहे त्यांना व्यवस्थित जर तुम्ही हे केलं तर चाललं होईल कारण ते सर्व साहेबांच्या बनल्यापर्यंत ती गाण आहे माझी विनंती का त्याच्यावरती थोडासा तुम्ही फोकस करा आणि बागची साफसफाई जी आहे आवडे साहेब तिचं आपण थोडं लक्ष घालावं धन्यवाद मरी माता चौक जो है वहां पर दुनिया भर के खड्डे हो गेले ताजिया ले जाने लाने में बड़ी दुश्वारी होगी और मरी माता चौक से लेकर के राजेश्वर मंदिर तक बहुत ज़्यादा अतिक्रमण हो गया है वहाँ भी लोगों को आने जाने में बड़ी दुश्वारी होती है तो वो अतिक्रमण निकाला जाए और खट्टे खाली मोरब में मट्टी डाल के ना भरा जाए उसको इस तरह से भरा जाए वो बरसात अभी चालू है जगह जगह पर खडे हो रहे हैं आप सबको मालूम है तो खड्ढे उखड़े ना इस तरह से डामर या सीमेंट डाल करके उसको पेट किया जाए एक जगह है मुहरम शुरू होता है वहाँ से हमारा त्यौहार शुरू हो जाता है और ये हजरत मामैन भाई नंबर के नवासे, से उनकी तद की तारीख है जो दरबरा इराक के अंदर है वहाँ पर अपने साथियों के साथ सही हुए, उनकी याद में ये मोहरम बनाए और मोहरम के तार से ये है अलम का जुलूस जो सिया जमात का है मैं तो उसकी बात बताते चलो सात मुहर्रम को अलम का जुलूस हुसैनी से निकल के रखूँ से दस मुकदा हुआ वापस हुसैनी मस्जिद आता है इसी तरीके से आठ मुहर्रम अगर आज चांद दिखता है तो कल एक तारीख रहेगी अगर आज चांद का दर्शन नहीं होता है आज की उम्मीद कम है और कल चांद का दर्शन होता है तो सत्रह तारीख को हमारा ताबुक रहेगा यानी उस मस्जिद किया लोग अठारह तारीख को पूरे शहर करें और सबसे जो इसमें बात है रास्ते रास्ता बहुत ज़्यादा खराब है जरूरत से ज़्यादा खराब है बड़े बड़े गड्ढे हुए हैं और पिछले साल जो रिपेयरिंग हुई चंद जगहों पर रिपेयरिंग हुई कारपोरेशन ने की और पूरा काम वैसे ही छोड़ के निकल गए पिछले साल उनको कमिश्नर साहब ने कहा था कि ये रोड पर संख्या कम करवाओ तुम्हें कर ये काम आगे होने वाला है एक साल पूरे हो गए हैं अभी तक कोई काम नहीं हुआ है। मार्ग दे रहा हूँ चंदन गेट से हुसैनी कब्रस्त तक पूरा रोड दूसरे होना चाहिए कारपोरेशन आगे भर दे दिए काम नहीं कर मगर मेहरबानी करेंगे खराब है उसके ऊपर केबल लटके हुए हैं लाइन खराब है उसको क्लियर करें ताबूत कम से कम तेरह से चौदह फुट रहता है और हमारा ताबूत कान्धे पे रहता है तो उतना ऊँचाई नहीं रहे और कारपोरेशन जो झाड़ वगैरह ज्यादा लटके हुए हैं उसकी छाटनी करें आज इतनी फास्ट है कि आप अगर सुई भी फेंके तो तुमको दिख जाए लेकिन यहाँ पेड़ ही नहीं कटता है कचरे नहीं साफ होते नदी के उस पार छस इंच है यहाँ बारह इंच का काम अभी तक के नहीं हो रहा है रोड की हालत इस खराब खदर इस कदर खराब है कि वहां अच्छा आदमी भी गिर जाएगा तो ताजिए की तो बात नहीं छोड़ो बोलना था इतना बोल के मैं मेरी बात था बातिया गोल्डन नगर एरिया से निकलता है हजारपोरी से भी निकलता है रमजानपुर से भी निकलता है हर रूप पे आप ध्यान दीजिए आपके पास यात्री है उस पर देखिए कहाँ पेड़ अड़क है कहा नहीं अड़क है मैं विनंती करता हूँ कि हमारे यहाँ ताजा व महत्वाच्या बातम्या बघण्यासाठी प्ले स्टोर वर जा प्रबलभूमी ऍप डाउनलोड करा व यदा पोळीच्या जीवनात अपडेट रहा